एक तरफ सूरत शहर में बीमारियां अपना प्रकोप फैला रही है और दूसरी तरफ सूरत की नई सिविल अस्पताल में प्रशासन की बेदरकारी सामने आई है। सूरत की नई सिविल अस्पताल में राहत दर पर इलाज मिले, इसके लिए प्रतिदिन हजारों की संख्या में मरीज सिविल अस्पताल में आते हैं और वर्तमान में ठंडी होने से खांसी सर्दी के मरीज अधिक आते हैं। लेकिन सिविल अस्पताल में खांसी, सर्दी और चमड़ी के रोगों की दवा का स्टॉक खत्म हो जाने की वजह से मरीजों को काफी परेशानियां झेलनी पड़ रही है और तमाम मरीजों की निजी मेडिकल स्टोर से दवाएं लेनी पड़ रही है। पिछले कुछ दिनों से सूरत की नई सिविल अस्पताल में तमाम महत्वपूर्ण दवाओं का स्टॉक खत्म हो जाने से प्रशासन की लापरवाही सामने आई है और प्रशासन द्वारा इस मुद्दे को लेकर अभी तक कोई राहत करने में नहीं आ रही है। क्या आने वाले दिनों में प्रशासन द्वारा सूरत की नई सिविल अस्पताल में मरीजों के लिए दवाओं का स्टॉक पूरा करने में आएगा? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। कैमरामैन सादिक पठान के साथ संवाददाता परवीन पठान, वॉइस इंडिया टीवी, सूरत।